हेलो दोस्तों, ये आज मेरे पास है आईफोन 14 प्रो मैक्स, जिसका आप देख सकते हैं बहुत ही बुरा हाल है। यहाँ के पूरा जो ग्लास है वो निकल चुका है और फ्रंट का भी जो ग्लास है वो डैमेज हो चुका है। ये हमारे पास आया है रिपेयर होने के लिए। आप देख सकते हैं स्क्रीन ओके है और इसका जो खाली ग्लास है, इसका जो ग्लास है वो डैमेज हो गया है। तो इस तरह का कोई भी अगर आईफोन रहेगा, इसका एंड्रॉयड फ़ोन कोई भी रहेगा, इसमें अगर ग्लास डैमेज होता है तो रिपेयर होके मिल जाता है। डिस्प्ले चेंज करने के लिए कोई ज़रूरत नहीं होता है उसके लिए। तो अगर आपके पास कोई इस तरह का अगर प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं आप, तो हमारे पास भेज सकते हैं, रिपेयर होके मिल जाएगा बहुत ही अच्छा फिनिशिंग और रिजनेबल प्राइस के साथ।